जय हिंद दोस्तों, मैं हूं सब इंस्पेक्टर सौरभ जैन और आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल लर्निंग विद सब इंस्पेक्टर में। दोस्तों, अब तक आपने दुनिया में बहुत सारे ज्वालामुखियों का नाम सुना होगा जिनमें बहुत तेज़ आवाज़ होती है, उसके साथ में पत्थर, चट्टान, राख, लावा और आग, ना जाने क्या क्या उससे बाहर निकलता है। और ये वोल्केनो इतनी तबाही मचाते हैं जिसका अंदाज़ा लगाना भी मुश्किल है। लोगों के घर जल जाते हैं, उससे भूकंप आता है, सुनामी आती है और ना जाने कितने लोगों की और जानवरों की जान जाती है। आपने कभी सोचा है कि ऐसे ज्वालामुखी आपके देश इंडिया में भी हैं? हाँ दोस्तों, मैं सही कह रहा हूँ, आपके इंडिया में भी बहुत सारे ज्वालामुखी हैं। तो आज हम जानते हैं कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट ज्वालामुखियों के बारे में जिसके बारे में आपने शायद अभी तक नहीं सुना होगा। तो सबसे पहले बात करते हैं बैरन आइलैंड की, या इसको बैरन आइलैंड 1 भी कहा जाता है। दोस्तों, ये आइलैंड भारत के अंडमान और निकोबार द्वीप के पूर्व में स्थित है और यह अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर में से 138 किलोमीटर दूर उत्तर पूर्व में बंगाल की खाड़ी में स्थित है और यह अंडमान द्वीपों में सबसे पूर्वी द्वीप है। यह भारत ही नहीं, दक्षिण एशिया का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। और दोस्तों, आप जानना चाहेंगे इसका निर्माण कैसे हुआ। एक्चुअली में जो भारतीय टेक्टोनिक प्लेट और जो बर्मीज टेक्टोनिक प्लेट है, इनका आपस में कोलिजन हो रहा है, ये आपस में टकरा रही हैं और इनके टकराने से इनकी टकराहट वाली बॉर्डर पर बहुत सारे ज्वालामुखियों का जन्म हुआ है, जिसमें बैरन आइलैंड सबसे सक्रिय और सबसे खतरनाक आइलैंड है। 3 किलोमीटर तक फैले इस द्वीप के फटने का रिकॉर्ड सबसे पहले 1787 का है। तब से अब तक यह 10 बार फट चुका है। दोस्तों, बैरन शब्द का अर्थ है बंजर, अर्थात इस द्वीप पर कोई भी मनुष्य नहीं रहता, बस कुछ चूहे, पक्षी और बकरियां रहती हैं। लेकिन ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। क्यों? क्योंकि इसके आसपास का एरिया स्कूबा डाइविंग के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है और इसके आसपास का पानी बहुत ज़्यादा साफ़ होता है, जिससे इसमें मांतारी मछली, कोरल और लावा से बनी हुई चट्टानें आसानी से देखी जाती हैं। इसलिए यहाँ पे पूरे वर्ल्ड से टूरिस्ट खींचे चले आते हैं। 2004 में आई सुनामी के दौरान बैरन ज्वालामुखी फट गया था। इस दौरान 500 मीटर ऊंचे क्रेटर से लावा निकलने लग गया था। और अगर इससे पहले देखा जाए तो इससे पहले 1996 में इसमें विस्फोट हुआ था और 1996 के बाद अभी तक 2017 में भी इस पर एक बार विस्फोट देखा गया है। इसके बाद आता है बैरन आइलैंड, जो बैरन आइलैंड 1 के जैसा ही इसका नाम है। और ये एक गोल आकार का ज्वालामुखी जो 1994 से 1995 में इसमें कई विस्फोट हो चुके हैं और इससे निकलने वाले लावे के निशान अभी तक आसानी से देखे जा सकते हैं। और अगर तीसरे ज्वालामुखी की बात की जाए तो तीसरा ज्वालामुखी है नरकौंडम, जो कि अंडमान निकोबार द्वीप का ही एक छोटा सा भाग है। ये प्रसुप्त ज्वालामुखी है, बिल्कुल शांत है। पहले तो इसे बिल्कुल खत्म ही मान लिया गया था, लेकिन 2005 में इस ज्वालामुखी से कीचड़ और धुआं निकलते हुए देखा गया। इससे पहले 100 साल तक इसमें कोई भी गतिविधि नहीं हुई थी और कहा जाता है कि 2005 में सुमात्रा में आए भूकंप की वजह से इसमें विस्फोट हुआ था। या कहा जाए कि इंडोनेशिया में आया भूकंप और ज्वालामुखी का फटना एक दूसरे से जुड़े हुए भी हो सकते हैं। तो दोस्तों, आपको कैसा लगा ये वीडियो? आपको कैसा लगा भारत के ज्वालामुखी के बारे में जानकर? आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं। और अगर आप चाहते हैं कि आगे भी आपको ऐसे ही वीडियो मिलते रहें तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे कि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बराबर मिलती रहे। जय हिंद दोस्तों।